हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। दोस्त, आरआरसी ग्रुप डी 2019 एग्ज़ाम डेट ख़त्म होने वाला है। रेलवे ग्रुप डी की भर्ती परीक्षा तिथि का घोषणा का इंतज़ार हो चुका है। जैसा कि ये आज का कवर है, 11 दिसंबर वेडनेसडे को है। लाइव हिंदुस्तान की नई टीम से मैं आपको ये खबर बता रहा हूँ। ओके, तो हम लोग देखते हैं कब होने वाला है। आरआरसी ग्रुप डी 2019 एग्ज़ाम डेट। रेलवे में निकली ग्रुप डी की 1,03,769 भर्तियाँ के लिए होने वाली परीक्षा की तिथि व शेड्यूल का ऐलान इस माह हो सकता है। तो दोस्त, इस माह आप लोगों का ये ऐलान होने वाला है। एग्ज़ाम डेट मार्च अप्रैल 2020 माह में रेलवे में ग्रुप डी लेवल 1 की 1,03,769 वैकेंसी निकली थी, लेकिन अभी तक इस भर्ती की परीक्षा सीबीटी फर्स्ट की डेट का ऐलान नहीं किया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक ये भर्ती परीक्षा अक्टूबर के आसपास होनी थी, लेकिन रेलवे भर्ती बोर्ड परीक्षा के आयोजन कराने वाली एजेंसी न मिल पाने के कारण इसमें देरी हुई। लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस माह रेलवे ग्रुप डी भर्ती परीक्षा की डेट शेड्यूल का ऐलान हो सकता है। ओके दोस्तों, आप लोग को इसमें पता चल जा रहा है कि कब एग्ज़ाम होने वाला है। इन पदों पर भर्ती के लिए 1,15,00,000 लोगों ने आवेदन किया है। 1,00,000 सीट है और इस पे भर्ती के लिए फॉर्म कितने आवेदन किए गए? 1,15,00,000 रुपए। तो काफ़ी संघर्षमय एग्ज़ाम रहने वाला है। जिन 1,15,00,000 लोगों ने इस भर्ती के लिए आवेदन किया था, इनमें से रेलवे ने 4 लाख के एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दिए हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड, आप लोग अपना देख लेना, चेक आउट करते रहना ताकि आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट ना हो। कई उम्मीदवारों ने अपने आवेदन खारिज होने को लेकर आपत्ति जताई थी। रेलवे ने आपत्तियों पर विचार भी किया था। नाराज आवेदकों के लिए रेलवे ने हेल्प डेस्क शुरू भी किया था। तो आप लोग भी अपना चेक कर सकते हो। भर्ती की कई अन्य खास बातें भी देख लो। इस बार की भर्ती में पिछली बार की तरह ही 10वीं पास या आईटीआई की योग्यता मांगी गई थी। जिस तरह से पिछली भर्ती में चयन प्रक्रिया अपनाई गई थी, उसी तरह इस भर्ती में भी चयन प्रक्रिया अपनाई गई है। 7वें सीपीसी पे मैट्रिक्स के लेवल 1 के मुताबिक वेतन मिलेगा। इन भर्तियों में जनरल कैटेगरी के गरीब लोगों को 10% का आरक्षण व लाभ मिलने वाला है। यहाँ जाने ओके, तो ये जोन है आप लोगों का। उम्मीदवारों का चयन कंप्यूटर बोर्ड टेस्ट, सीबीटी और शारीरिक दक्षता परीक्षा पीईटी के आधार पर किया जाएगा। पहले आप लोगों का सीबीटी टेस्ट होगा, उसके बाद फिजिकल होगा, पीईटी। ओके फ्रेंड, सीबीटी में सफल उम्मीदवारों को पीईटी में बुलाया जाएगा। सीबीटी में मार्क्स नॉर्मलाइजेशन की पद्धति अपनाई जाएगी। तो दोस्त, इसमें भी मार्क्स नॉर्मलाइजेशन की पद्धति अपनाई जाएगी। कुल वैकेंसी 3 गुना उम्मीदवारों को पीईटी के लिए बुलाया जाएगा। पिछले बार की तरह इस बार भी ग्रुप डी सीबीटी में निगेटिव मार्किंग होगी। तो खासकर निगेटिव मार्किंग की इस बार भी सुविधा है इसमें। तो प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 1/3 अंक काट लिया जाएगा, जिससे आप लोगों का 1/3 निगेटिव मार्किंग भी है। ग्रुप डी से पहले आरआरबी मिनिस्ट्रियल की 1665 वैकेंसी, आरआरबी एनटीपीसी की 35,277 वैकेंसी निकाली गई थी। इसकी परीक्षा से जुड़ी तिथि शेड्यूल की जानकारी आना अभी बाकी है। तो दोस्त, अभी ये आपकी शेड्यूल आना बाकी है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा, और हमसे जुड़े रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस करिए। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।